तो एक जेसीबी की है, उसका दोस्त ट्रक भी होता है। ये दोनों मिलकर ये सब बड़े पत्थर हटाने का लेकर जाने का काम करते थे। इन दोनों में बहुत बड़ा जोरदार झगड़ा हुआ था, इसलिए एक दूसरे से बात नहीं करते थे। ये जेसीबी ने तो ये सारे पत्थर इकट्ठा कर दिए, पर ये कैसे लेके जाएंगे, अकेले कितना कैसे लेके जाने का ही सोच कर जेसीबी इधर ठहरी थी। तभी इसको आवाज़ सुनाई देता कि पंपम उधर से वो ट्रक आती है। ये ट्रक देख कर सोचता है कि ये आके मेरी मदद करेंगे क्या, हम पहले से दोनों मिलकर काम करते थे, अभी भी ये आके मेरी मदद करेंगे क्या, ऐसे सोचते हैं। जेसीबी इधर ठहरता है, पर बेचारा ट्रक वो तो बहुत सीधा साधा होता है। झगड़ा हुआ तो क्या हुआ, एक दूसरे की मदद करना चाहिए, वही उसकी सोच होती है। ये ट्रक जेसीबी को पूछने लगता है कि क्या हुआ, अरे जग्गू जेसीबी क्या हुआ, तुम चुपचाप इस पत्थर के पास क्यों ठहरे हो। तभी ये जेसीबी बोलती है कि मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हारे साथ झगड़ा किया इसलिए, चलो हम दोनों मिलकर फिर से काम करते हैं। पत्थर मुझे लेके जाने का है, पर मैं अकेले कैसे पत्थर लेके जाऊँ। ये सुनकर और ये माफ़ी मांग रहा है, इसलिए ट्रक बोलता है ठीक है, दोस्ती में माफ़ी नहीं मांगना चाहिए, ये सारे पत्थर तुम मेरे ट्रॉली में डाल दो, मैं लेके जाऊँगा। तभी ये जेसीबी एक एक करके पत्थर उसके ट्रॉली में डालने लगता है। छोटे बड़े सभी पत्थर ये जेसीबी अपने पंजे से इस ट्रॉली में डालने लगता है। और फाइनली सारे पत्थर ये जेसीबी ने इस ट्रक में भर दिया और ये ट्रक ये पत्थर ले जाने लगता है और इसके पीछे से ये जेसीबी भी जाने लगती है। और तभी यही ट्रक ये सारे पत्थर नीचे निकालने लगती है। इतने बड़े बड़े पत्थर ये सारे अपने ट्रॉली में से हटा देती है। ये ट्रक बोलता है कि मैंने भी तुम्हारे साथ झगड़ा किया था, मुझे भी माफ़ कर दो। ये दोनों एक दूसरे से सॉरी बोलते हैं। उनका झगड़ा आपस में जो झगड़ा हुआ था ये सब भूल कर एक दूसरे से दोस्ती करते हैं और दोनों अच्छे से रहने लगते हैं और दोनों मिलकर काम करते हैं। इससे क्या सीख मिलती है, एक दूसरे से मुंह फुलाकर नहीं बैठना चाहिए, एक साथ रहना चाहिए, तभी तो सारे बड़े बड़े काम छोटे मोटे काम हो सकते हैं। ये दोनों दोस्त कितने अच्छे हैं, वैसे ही तुम भी रहो, तुम मत झगड़ा करो किसी के साथ। ये कहानी तुमको अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो। बाय।